सपनों को बस्ते में रख कर चले हम, उम्मीदों के पथ पर घर से चले हम। सपनों को बस्ते में रख कर चले हम, उम्मीदों के पथ पर घर से चले हम। स्कूल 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 चले हम, स्कूल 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 चले हम, स्कूल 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 चले हम, स्कूल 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 चले हम। स्कूल चले हम, स्कूल चले हम। पापा, अगर मैं अफसर बन गई तो आपको मुझ पर नाज होगा ना? हम जो बन ना सके थे कभी, काटी जैसी भी हो जिंदगी, पर अपने बच्चों को हम देंगे उनकी राहें। स्कूल चले हम, Open your shoes and now tie the laces. Everyone, very good. स्कूल चले हम। Then cross. जैसे बताया था, चलिए स्टार्ट कीजिए। सभी के लोग हो गए और ऐसे पहनेंगे सभी। देखो अपने घर में कैसे शू पहनना है। फिर हम इन लेसेस को खींचेंगे और इस तरह से कैसे ऐसे शू को हम बांधेंगे। फिर आपने ऐसे पकड़ना है और शू को लेसेस को बांध देने हैं। ठीक है, चलो अब आप ट्राई करो। चलो इसकी टांग पकड़ो, टांग पकड़ो, शू की टांग पकड़ो। वेरी गुड। अब पीछे से वेरी गुड।